हेलो स्टूडेंट्स, नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद थर्ड चैप्टर फॉर क्लास 11। दिस इज फर्स्ट लेक्चर फॉर द थर्ड चैप्टर। टिल नाउ वी हैव स्टडीड व्हाट इज फिजिक्स, व्हाट आर द फिजिकल प्रॉपर्टीज, व्हाट आर द फिजिकल क्वांटिटीज दैट रिप्रेजेंट द फिजिकल प्रॉपर्टीज, फंडामेंटल एंड डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटीज। देन वी क्लासीफाइड the fundamental and derived physical quantities into scalars and vectors. Now we will move towards the third chapter, that is motion along a straight line. So we will discuss motion. Before starting with this chapter, we must have a look on some branches of physics and which branch we are going to start with. So if you will see, physics as a subject is divided into many branches like mechanics. Mechanics is further subdivided into two parts, kinematics and dynamics. Similarly, other branch of physics is heat and thermodynamics, another branch is optics, another branch is electromagnetism, then modern physics, physics, so on. Broadly we can say we have these many branches of physics and they can be further subdivided into subclasses. In class 11th we will mainly focus at mechanics and heat and thermodynamics. This part of physics we will study in class 11, and in class 12 we will deal with, mostly we will deal with optics and electromagnetism and some part of modern physics. So now let us start with kinematics. This is the first topic that we are going to start with in chapter 3. Now here we must come to know what is meaning of kinematics, what kinematics stands for. So kinematics is the branch of mechanics that deals with the motion of an object. And what is dynamics? This deals with the cause of motion. Dynamics deals with, or you can say study of, the cause of motion. So here cause and here motion. First we will look at motion, and the most simple case of motion, that is motion along a straight line, or we also call it as motion, rectilinear motion, or motion in one dimension. So this chapter basically is motion along a straight line, or it is also called as rectilinear motion, or also called as motion in one dimension. Motion in one dimension. Now see, in this chapter we will start with the kinematics, and in further subsequent chapters we will deal with dynamics. Those chapters are
entitled as Laws of Motion, title of those chapters. So first we will deal with motion. Now if you look at the statement for kinematics, what is kinematics? Then here comes motion of an object. Now these two terms we need to explain in its full detail. When we say we are going to deal with the motion of an object, we must have very clear-cut meaning of what motion stands for and what an object stands for. So, how to define motion? Motion को हम कैसे define करें? Now, we say that if an object changes its position with respect to time in a given or chosen frame of reference or chosen frame of reference, then we say that the object is in motion in that frame of reference. अब देखिए यहाँ पे हम लोग जितने भी नए टर्म्स आएंगे उसकी मीनिंग को बहुत अच्छी तरह समझते हुए आगे बढ़ेंगे, क्योंकि यहाँ से आपके कॉन्सेप्ट बिल्ड होना शुरू होते हैं, तो इसमें कोई भी किसी तरह का कॉम्प्रोमाइज नहीं है। तो मोशन टर्म को हम ऐसे डिफाइन करते हैं, और जब हम डिफाइन करते हैं यहाँ कुछ नए टर्म्स हमारे सामने आते हैं। अगेन ये टर्म तो फिर से आ रहा है ऑब्जेक्ट, इसको हम फर्दर अभी समझेंगे। ऑब्जेक्ट मीन्स व्हाट, इसे फर्दर समझना इसलिए जरूरी क्योंकि जब हम कहते हैं एन ऑब्जेक्ट चेंजेस इट्स पोजीशन, वी हैव वैरायटी ऑफ ऑब्जेक्ट्स इन आवर माइंड। यू जस्ट सी, यू हैव ऑब्जर्व स्टार्स, प्लैनेट्स, सैटेलाइट्स एंड एयरक्राफ्ट, क्रिकेट बॉल इन मूविंग पोजिशन, ऑल दीज ऑब्जेक्ट्स आर मूविंग। सो विच ऑब्जेक्ट वी आर टॉकिंग अबाउट, दिस शुड बी वेरी क्लियर टू अस। तो ऑब्जेक्ट को हम अलग से भी डिफाइन करेंगे, और मोशन को हमने यहाँ डिफाइन किया कि कोई भी वस्तु यदि अपनी पोजिशन को समय के साथ, विथ रेस्पेक्ट टू टाइम, समय के साथ किसी गिवन फ्रेम ऑफ रेफरेंस में, फ्रेम ऑफ रेफरेंस एक नया टर्म है इसको हम लोग ठीक से समझेंगे, किसी चूजन या गिवन, या तो फ्रेम ऑफ रेफरेंस दिया होगा या आप चूज करेंगे एज पर डिमांड ऑफ द सिचुएशन। फ्रेम ऑफ रेफरेंस में यदि कोई ऑब्जेक्ट किसी चूजन फ्रेम ऑफ रेफरेंस में अपनी पोजिशन को समय के साथ बदलता है तो हम कहते हैं कि वह ऑब्जेक्ट उस फ्रेम ऑफ रेफरेंस में मूव कर रहा है, मोशन में है। दिस इज डेफिनेशन ऑफ मोशन। अब ये फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या है जरा देखिए। मानिए कि आप ट्रेन में बैठे हुए हैं और ट्रेन अभी प्लेटफॉर्म पे खड़ी है, आगे को नहीं चल रही है, और बाहर जो प्लेटफॉर्म पे व्यक्ति खड़ा है वो भी खड़ा है, एक व्यक्ति बाहर खड़ा है, या पेड़ पौधे बाहर बिल्कुल अपनी जगह रुके हुए हैं। जैसे ही ट्रेन चलती है तो हमें पेड़ पौधे पीछे जाते हुए देखते हैं, मगर जो व्यक्ति प्लेटफॉर्म पे खड़ा है उसे पेड़ पौधे वैसे ही दिखते हैं, मगर ट्रेन आगे को जाती हुई दिखती है। अब यहाँ फ्रेम को समझने की कोशिश करिए, फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या है, किस फ्रेम में आप देख रहे हैं। फ्रेम का मतलब जैसे फोटो का फ्रेम होता है, फोटो का आप फ्रेम के अंदर ही देखते हैं, फ्रेम के बाहर तो नहीं देखते हैं। इसी तरह जब किसी मोशन को आप स्टडी करते हैं तो एक फिक्स फ्रेम में आप उसको स्टडी करते हैं, इसलिए इस फ्रेम का
निश्चित होना बहुत जरूरी है। जब तक आप फ्रेम को क्लियरली आइडेंटिफाई नहीं करेंगे तो मोशन को समझना हमेशा प्रॉब्लमेटिक होगा। जैसे कि मैं अभी एग्जांपल दे रहा हूँ, बाहर खड़े व्यक्ति को लगता है ट्रेन आगे जा रही है और पेड़ पौधे बिल्कुल रेस्ट पे हैं। ट्रेन में बैठे व्यक्ति को लगता है कि प्लेटफॉर्म में खड़ा आदमी पीछे जा रहा है, सारे पेड़ पौधे सारा कुछ पीछे जा रहा है, जबकि ट्रेन आगे जा रही होती है। मगर ट्रेन किसके फ्रेम में आगे जा रही है और पेड़ पौधे किसके फ्रेम में पीछे जा रहे हैं और सभी लोग जो बाहर खड़े हैं, ये फ्रेम का ही अंतर है। तो आप किस फ्रेम से देख रहे हैं, दोनों बातें सच हैं, फ्रेम अपने अपने फ्रेम में। तो फ्रेम का क्लियर करना बहुत जरूरी। मानिए आप ट्रेन में बैठे हैं, आपके बगल में एक और कोई पैसेंजर बैठा हुआ है साथ में और चुपचाप बैठा है, आप भी बैठे हैं, ट्रेन चल रही है, तो आपके फ्रेम में वो व्यक्ति जो आपके बगल में बैठा है वो मूव नहीं कर रहा है, मगर बाहर के व्यक्ति आपको पीछे को मूव करते हुए दिख रहे हैं, जबकि वो बाहर के फ्रेम में खड़े हैं और आप और आपका को पैसेंजर दोनों ही ट्रेन में आगे को मूव करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो फ्रेम शुड बी वेरी क्लियर कि आप कहां से किस फ्रेम में मोशन को ऑब्जर्व कर रहे हैं। तो देयर शुड बी अ वेल डिफाइंड फ्रेम। ये यहां फ्रेम का यहां पर रेलेवेंस है इस टर्म पर। तो ये था मोशन। पोजीशन बदलनी चाहिए समय के साथ ऑब्जेक्ट की। अभी यहां है, थोड़ी देर बाद कहीं और हो, पोजीशन बदल रही हो समय के साथ, तो हम मोशन में हैं। अब जब बात हम ऑब्जेक्ट की करते हैं तो देखिए भाई, ऑब्जेक्ट के बारे में हम क्या कह सकते हैं। ऑब्जेक्ट को समझने के लिए फंडामेंटली हम दो पार्ट में इसको, दो क्लास में क्लासिफाई कर लेते हैं। एक तो हम कहते हैं नंबर वन पॉइंट ऑब्जेक्ट और नंबर टू हम कहते हैं सिस्टम ऑफ पॉइंट ऑब्जेक्ट्स, सिस्टम ऑफ पॉइंट ऑब्जेक्ट्स। पॉइंट ऑब्जेक्ट को हम पार्टिकल भी कहते हैं, पार्टिकल, तो इसे सिस्टम ऑफ पॉइंट ऑब्जेक्ट को सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स भी कह सकते हैं। अब अगर हम देखें तो पॉइंट ऑब्जेक्ट का मतलब क्या हुआ, किसी भी ऑब्जेक्ट, पॉइंट के मतलब को पहले समझिए, व्हाट इज मीनिंग ऑफ दिस पॉइंट। आप ज्योमेट्री में पढ़ते हैं पॉइंट को कैसे डिफाइन किया गया है, वह ज्योमेट्रिकल फिगर जिसका ना कोई लेंथ हो, ना कोई ब्रेथ हो, ना कोई हाइट हो, हैविंग नो डायमेंशंस, उसी को हम पॉइंट कहते हैं। तो किसी ऑब्जेक्ट को पॉइंट ऑब्जेक्ट कहने का क्या मतलब है कि एक ऐसा ऑब्जेक्ट जिसकी ना तो हम लेंथ को कंसीडर करें, ना ब्रेथ को कंसीडर करें, ना हाइट को, यानी उसके शेप साइज से हमें कोई मतलब नहीं। हम मान लेते हैं कि वो एक पॉइंट की तरह है, वो कितना भी बड़ा ऑब्जेक्ट क्यों ना हो, यदि हम ये एज्यूम कर लें कि उसके डायमेंशंस जीरो हैं, देयर आर नो, देयर इज नो डायमेंशन, नो लेंथ, नो ब्रेथ, नो हाइट, देन दैट ऑब्जेक्ट इज कॉल्ड एज अ पॉइंट ऑब्जेक्ट। तो ये एक अजम्पशन है, हमेशा ऑब्जेक्ट पॉइंट की तरह हो ये जरूरी नहीं है, लेकिन हम सिंप्लिसिटी के लिए पॉइंट ऑब्जेक्ट एज्यूम कर सकते हैं मोशन को स्टडी करने। लेकिन जब मोशंस कॉम्प्लेक्स होते हैं तो हमें उस ऑब्जेक्ट के डायमेंशंस को कंसीडर करना पड़ता है। ऐसी स्थिति में हम ऑब्जेक्ट को पॉइंट ऑब्जेक्ट ना करके सिस्टम ऑफ पॉइंट ऑब्जेक्ट। अब हम ये सिस्टम ऑफ पॉइंट ऑब्जेक्ट क्यों कह रहे हैं, क्योंकि अगर एक पॉइंट का कोई डायमेंशन नहीं है तो उसी तरह के कई पॉइंट से मिलकर एक स्ट्रेट लाइन मिलती है और उसका एक डायमेंशन होता है, लेंथ होता है। और अगर कई लाइंस को हम एक के बगल पे एक ड्रॉ कर दें तो एक पूरी ब्रेथ तैयार हो जाती है। यहां से यहां तक आप लाइन खींचा दी, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक पैरेलल लाइंस, बिल्कुल आपस में सटी हुई लाइनें हो, एडजेसेंट टू ईच अदर, तो आप देखें कि एक यहां पे एक ब्रेथ डेवलप कर जाएगा, दो डायमेंशन हो गया, टू डायमेंशनल सर्फेस का आप एरिया निकाल सकते हैं, वन डायमेंशनल सर्फेस का आप लेंथ निकाल सकते हैं। इसी तरह से हम इतनी बड़ी पट्टी के ऊपर ढेर सारी पट्टियां, ये जो रेक्टेंगुलर पट्टी हमने बनाई है, इस पट्टी के ऊपर ढेर सारे रेक्टेंगल्स, ये के ऊपर एक हम बोर्ड के बाहर यहां तक लगाते चले जाएं तो एक इसका डेप्थ या हाइट आप कह सकते हैं, हाइट भी डेवलप कर जाएगा, जैसे थ्री डायमेंशनल ऑब्जेक्ट्स होते हैं। तो
अगर अब देखिए आप एक पॉइंट से बात शुरू हुई और एक पॉइंट से कई पॉइंट्स मिले तो लाइन बना, फिर कई लाइंस जो कि फिर कई पॉइंट से बने होंगे वो लाइन, इस तरह के कई लाइंस मिले तो ब्रेड्थ तैयार हो गया, सेकंड डायमेंशन डेवलप कर गया, और इसी तरह कई प्लेन्स एक के ऊपर एक रखे गए तो थर्ड डायमेंशन जनरेट हो गया। तो अगर हम पॉइंट्स को किसी सिस्टमेटिक तरीके से अरेंज कर दें तो हमें सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स या सिस्टम ऑफ पॉइंट ऑब्जेक्ट्स मिलता है, और यहाँ पर डायमेंशंस को हम कंसीडर करते हैं। अब ये डिपेंड करता है कि पॉइंट्स को किस सिस्टम से अरेंज किया गया है। कहने का तात्पर्य ये है कि ढेर सारे पॉइंट्स को अगर हम कर्व्ड सर्फ ऐसे कर्वेचर में कर्वीलिनियर फॉर्म में पुट अप करें तो एक सर्कल बन जाएगा, स्ट्रेट लाइन ना बनके, जैसे हमने यहाँ एक स्ट्रेट लाइन बनाया था, तब एक कर्व्ड सरफेस हो जाएगा, कर्व्ड शेप का हो जाएगा। तो इस केस में उन्हीं पॉइंट्स को डिफरेंट सिस्टम से अरेंज किया गया, यहाँ डिफरेंट सिस्टम से, तो शेप्स वेरी कर जाते हैं, कभी हमें स्फीयर मिलेगा, कभी सर्कुलर डिस्क मिलेगा, कभी रेक्टेंगुलर प्लेन मिलेगा, कहीं क्यूबॉइडल शेप मिलेगा थ्री डायमेंशन में, मगर एसेंशियली दे ऑल आर मेड अप ऑफ पॉइंट्स। सो ये पॉइंट्स से ही मिलके कोई भी डायमेंशन डेवलप होता है, ऑल दी थ्री डायमेंशंस। तो यदि हम किसी ऑब्जेक्ट के डायमेंशंस को नहीं कंसीडर करते हैं तो उसे पॉइंट ऑब्जेक्ट कहते हैं। कब नहीं कंसीडर करते हैं? जब उसके मोशन को पढ़ रहे हैं, क्योंकि ये पूरा डिस्कशन मोशन के कॉन्टेक्स्ट में हो रहा है। और अगर हम उसके डायमेंशंस को ऑब्जेक्ट के लेंथ ब्रेथ हाइट को कंसीडर करते हैं एज इट इज जैसा है तो हम उसे सिस्टम ऑफ पॉइंट ऑब्जेक्ट या पार्टिकल कहते हैं। ये लीनियर ऑब्जेक्ट हो सकता है, ये टू डायमेंशनल सरफेस हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये दोनों बातें खत्म होती हैं, इसकी डेफिनेशन आप लिख सकते हैं दोनों की। एंड थैंक यू, सी यू इन द नेक्स्ट टॉपिक विद